हेलो गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल। तो आज इस वीडियो में हम अपना बाइक चेक बनाने वाले हैं। मेरे बाइक में क्या क्या लगा हुआ है, कितने कितने का लिए हैं, कहाँ कहाँ से लिए हैं, सब बताने वाले हैं इस वीडियो में। गाइस सबसे पहले आते हैं फ्रेम पे। ये मरीन अल्कतराज फ्रेम है। ये हमने खरीदा था स्टेट यून से। ये 36,000 का पड़ा था। एल्युमिनियम 6061 का। ये कभी टूटता नहीं है। बहुत आदमी यूज़ करता है, अभी तक तो किसी का टूटा नहीं है। और बहुत लाइट वेट भी है। ये बहुत लाइट वेट, स्टैंड करने में डाउन फ्रेम भी है, स्टैंड करने में बहुत हेल्प करता है हम लोग को। और सेकंड आते हैं हम लोग अपन फॉर्क में। ये फॉर्क चेक करिए, ये फुल्ली एयर फॉर्क है। ये SR Sun2 राइडोन का है एयर फॉर्क। ये हमने संजय साइकिल से ख़रीदा था 19,000 का। और इसके बाद आते हैं हैंडल बार पे। ये हैंडल बार एनली V12 का है। ये हमने हर्ष टेस्टी से ख़रीदा था 1900 में 1900। और अब आते हैं स्टैम्प पर। ये स्टैम्प प्रोबेरस का है। हमने इससे अमेज़ॉन से ख़रीदा था 650 का। ये इजीली आपको कहीं से भी मिल सकता है, अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट, आपको सब जगह मिल जाएगा। अब पीछे का रेयर ब्रेक पे आते हैं। यह हम लोग का शिमानो SLX है। ये हमने खरीदा था 7,800 का। ये इसमें बहुत ज़्यादा पावर, 2 पिस्टन का ब्रेक है, बहुत ज़्यादा ही पावर रहता है इसमें। हम लोग को 90 डिग्री बहुत हर चीज़ में इसमें हेल्प करता है। और फ्रंट ब्रेक में आता है ये MT201 का है। हम अपग्रेड करेंगे, अभी इतना पावर तो नहीं देता हमको, बट हमको जितना चाहिए उतना पावर दे देता है 180 mm रूटर में। ये हमने खरीदा था स्टेट यून से, कितने का 1800 में खरीदा था हमने। और ये फ्रंट का रूटर RT56 है, 180 mm स्टेट यून से खरीदते हैं, 1080 का। और पीछे का रूटर चेक करिए, ये RT66 है। और ये हमने खरीदा था 2100 का। पीछे में रेजिन और मेटल दोनों पैड यूज़ कर सकते हैं रूटर में, और फ्रंट में ओनली रेजिन, क्योंकि ये रेजिन पैड का रूटर ही है। अब आते हैं व्हील सेट पे हम लोग। ये टायर देखिए, टायर मैक्सिस स्कूप फॉर्म का है, फ्रंट एंड रियर दोनों। ये बहुत कॉमन टायर है, हर स्टंटर यही यूज़ करता है। ये हमको पड़ा था 10,000 का। बहुत इंडिया में इसका बहुत ज़्यादा प्राइस बढ़ रहा है, अभी और बढ़ ही रहा है। और हम लोग ट्यूब यूज़ करते हैं, दिखा तो नहीं सकते हैं, रैलसन का यूज़ करते हैं, फ्रंट एंड रियर दोनों। और रिम पे आते हैं। रिम फ्रंट का नॉर्मली है, 500 का आ जाता है आपको हर शॉप से। और स्पोक 5 रुपीज़ पर पीस पड़ा था हमको। ये भी अच्छा स्पोक है, कभी टूटता नहीं है मेरा। और हब पे आते हैं, फ्रंट हब। ये हब नॉर्मल हब है, ये साइकिल के साथ हमको मिला था। ये साइकिल नहीं, अर्बन टेरा, इससे पहले हम जो यूज़ करते थे ना उसी के साथ था। और पीछे का रिम Alex DP20 का है। ये रिम बहुत जल्दी बेंड नहीं होता है, बहुत बढ़िया है। ये हमको पड़ा था 2200 का। ये हम भी ये खरीदा था संजय साइकिल से। स्पोक 5 रुपीज़ पर पीस है, आगे पीछे दोनों का सेम है। और पीछे का हब देखिए, कूजर XM 490 का है। ये चेक करिए, इसका साउंड बहुत ही अच्छा है, लाउड साउंड है। इस कारण से हम ये हब खरीदे हैं। ये रेड कलर का है, बहुत अच्छा लगता है। ये हम स्टेट यून से खरीदा था 7,000 में। और अब आते हैं क्रैंक सेट पे। क्रैंक सेट IXF का है, 32 टीथ। ये हमने खरीदा था 7,500 में विथ बॉटम ब्रैकेट। और पेडल आते हैं। ये पेडल बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, हम बहुत दिन से यूज़ कर रहे हैं, प्रोमेनो का है। ये बेरिंग तो नहीं है, अंदर में फाइबर का कुछ है, वही है, आवाज़ नहीं करता है। ये 900 का फ्लिपकार्ट से खरीदते हैं। अब पैक पे आते हैं। पैक 4 पैक खरीदते हैं हम 1200 का, साहिल स्टैंड से। ये अंदर से कस आता है, अंदर से कस देते हैं, फाइबर का है। इसके ऊपर ग्रिप्स आते हुए हैं कि पैर हम लोग का पिछले नहीं। और आते हैं हम लोग गियर सेट पे आते हैं। ट्रेलर शिमानो डियोर M6100 का है। ये हमने 4,800 का खरीदा था। और इसमें पुली सील्ड बेरिंग ब्लू कलर का लिए थे। ये 1,800 का मिलता है, ये बहुत फ्री रहता है। और चैन आते हैं KMC का X11 चैन है, ये 2,500 का मिलता है। और कैसेट शिमानो का है 9 स्पीड, ये 1,400 का लिए थे हम। और ट्रेलर पे आते हैं। ट्रेलर 9 स्पीड का है, वर्टेक्स का। ये हम खरीदा था, ट्रेलर नहीं सॉरी, ये स्विफ्ट है, हम भी कंफ्यूज हो गए।
ये शिफ्टर खरीदे थे हम 650 का, ये मेरी शॉप में से खरीदे थे। और हेडसेट पे आते हैं, हेडसेट तो फ्रेम के साथ ही मिला था हमको, सिमान ये मरीन का है तो ये फ्रेम के साथ मिला था हमको। और हैंगर पे आते हैं पीछे का, ड्रेलर हैंगर। ये ड्रेलर हैंगर हम बनवाए थे, इसका मिला जो टूट गया था, तो ये खरीदे थे हम 800 का हर्ष TXT से। और पीछे का अडेप्टर भी सिमानो ही का है, स्टेट ट्यून से खरीदे थे, ये लिए थे 550 का। और फ्रंट का अडेप्टर है, ये भी 550 का है, वहीं से खरीदे थे स्टेट ट्यून से। लगभग हम सब चीज़ बता ही दिए। अगर हाँ, सीट बच गया, सीट गाइस, सीट पोस्ट 1500 का स्काई राइडर के लिए थे, ये हमने कहाँ से लिया था याद नहीं है हमको उतना। और सीट ग्रिप व्रिप साटे, ये नॉर्मल सीट है, नॉर्मल में आप कुछ भी अंदर से देख सकते हैं, अंदर से यहाँ पे वेल्डिंग किया हुआ है। और इसमें ग्रिप साटे हैं, ये 250 हमको राउंड पड़ गया था। लगभग सारा चीज़ तो हम बता ही दिए। साइकिल का ग्रिप तो हैंडल का नॉर्मल है, लॉक ऑन ग्रिप आपको कहीं भी मिल जाएगा 200 तक का। और सब चीज़ का बता दिए। चलते हैं गाइस, अगर आपको कोई चीज़ का भी पार्ट्स वगैरह का पूछना है तो कमेंट कर सकते हैं, हम आपको सबको रिप्लाई दे देंगे। चलते हैं गाइस, बाय।